जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोग निकले हुए हैं स्पाइडरमैन को खोजने के लिए। सुनने में आया ये जंगल में स्पाइडरमैन आया है। स्पाइडरमैन जंगल में कब आई है लौड़ा? और उड़ भी नहीं पा रहा है, बहुत तकलीफ है बेचारा को। जा रहे उसका तकलीफ दूर करने के लिए। तो चलते हैं, मिलते हैं स्पाइडरमैन को। समुंदर है कहाँ पे इधर? समुंदर है, समुंदर है।